Hello everybody, this is Supriya Karnik speaking from IndiaGlitz to all of you. Take it easy. Role of a chairperson who has a great ambitious lady who thinks very high about the school that she has created, which is GD International School. And she's firm, she's strict, and she basically also has her own views as to how the children should be regarding the etiquettes and this, because she always wants to maintain the high esteem that the name has of the school. So it's revolving about the way she wants it, her attitude towards life and everything. Well, the only thing I'll tell you is please go and watch the movie. And though the name is Take It Easy, but it's a message in it. The movie is nothing about Take It Easy. Usually when you hear this, you'll feel that it's a film which is, has a comedy effect in it or something like that, or it's based with it something with light or something. No, Take It Easy is a message that the film is trying to convey to the audience and today's parents and students. So it has got a lot of meaning behind it. Oh, I'm very happy, not only with the producer, with the director, the whole team and everything. The film has been shot very nicely. Every character has something to do. Nobody's wasted. I'm not only talking about me, okay? It's about in totality, because I always believe that, yes, whenever an artist goes for looking for a role, he always wants the meatiest role. But my last experience in the 20 years in the film industry has told me that no film is complete unless and until every role is meaty. And that's what I've liked about this story. And it's total bliss working over here. So it's actually, we all are working very easily. And you can actually say that the name, Take It Easy, the vibration of that name is literally flowing into the total teamwork. Honey, I think I did answer that question in the fourth one of yours only, you know, that everything is beautiful, whether it's the producer or the director or the team or everything. So it's really been good. फिल्म का नाम है टेक इट इजी और इसमें मैं ऐसे एक टीचर का रोल कर रहा हूँ जो ये समझता है कि बच्चे जो करना चाहते हैं वो उन्हें करने दो, किसी चीज़ की ज़बरदस्ती उन पे मत करो, स्कूल भी ना करे और घर भी ना करे। जो माँ बाप हैं उन्होंने भी ये बात समझनी होगी, और जो नासमझ माँ बाप और स्कूलें हैं या स्कूल का एडमिनिस्ट्रेशन है जो ज़बरदस्ती ये करवाते रहते हैं कुछ चीज़ें बच्चों से, तो प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है। और उन प्रॉब्लम्स के सिलसिले में झगड़े फसाद होते हैं, बच्चे बीमार हो जाते हैं, उनमें एक नफ़रत की भी भावना बढ़ती जाती है, स्पेशली व्हेन दे आर कॉम्पिटिटर्स इन गेम्स, इन स्टडी, इन एवरीथिंग विच टचेस देयर लाइव्स, बच्चों की ज़िंदगी को छूने वाली हर चीज़। जाने अनजाने में
माँ बाप और स्कूलें या एडमिनिस्ट्रेशंस ये सिखाती रहती हैं कि फ़र्क क्या होता है, गरीब और अमीर में फ़र्क क्या होता है, या स्मार्ट और मेहनती इसमें क्या फ़र्क होता है, होशियार और बुद्धू उसमें क्या फ़र्क होता है। तो ये फ़र्क भले ही वहाँ हो, उसको सरफेस पे बगैर लाते हुए अच्छी तरह से अगर समझाया जाए बच्चों को तो ठीक है, वरना नफ़रत की एक भावना बच्चों में पैदा होती है बचपन से ही, वो नहीं होनी चाहिए। ये ख्याल स्कूलों को, एडमिनिस्ट्रेशंस को, फिल्म देखने वालों को, माँ बापों को, बच्चों को, सबको देने वाला, ये ख्याल देने वाला ये कैरेक्टर है, वो मैं कर रहा हूँ। जो एंड है फिल्म का, जो अंत है वो इतना ज़बरदस्त है, इट्स वेरी टचिंग, कि बच्चे जो जानते हैं उसमें से 10% भी अगर इस देश के माँ बापों ने और स्कूलों ने जाना तो ये देश में जो चल रहा है तू तू मैं वो शायद बंद हो जाएगा। इतनी अच्छी इसकी एंड है जो मैं नहीं बताना चाहता हूँ। अच्छा लग रहा है, ये दो वर्ड्स तीन वर्ड्स काफ़ी है, नहीं है? बहुत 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 अच्छा लगा, ये कहूँ तो और अच्छा लगेगा। बहुत अच्छे लगे, दोनों भी अच्छे हैं, प्रोड्यूसर के इस नाते और डायरेक्टर के नाते दोनों भी अच्छे हैं, स्क्रिप्ट भी अच्छी है, और हो सके उतना न्याय देने की मैंने कोशिश की है, जो मेरे हिस्से रोल है, डायलॉग्स हैं। एंड सुनील इज़ गुड, इज़ गुड। हिंदी में बुलवाओ ना तो सबको पता चलेगा ना, देश में हिंदी समझने वाले लोग ज़्यादा हैं, वो टीवी देखते हैं, उनको समझने वाली लैंग्वेज जो है, भाषा है, उसका इस्तेमाल ज़्यादा हो टेलीविज़न पे। ये एक सजेशन है मेरी, तुम्हारे चैनल को भी सजेशन है, और चैनल के लिए काम करने वाले तुम जैसे बच्चों का भी सजेशन है, कि तुम्हें अंग्रेज़ी कितनी अच्छी आती है ये मत दिखाओ, तुम्हें हिंदी कैसे आती है ये दिखाओ।